तो दोस्तों, मैं मासूक और मैं आज दिखाऊंगा मैं टाटा कामिनी का जो 24 बल्ब का हेड है उसको कैसे फिट करते हैं। तो आप लोग देखते रहिए। मैं पहले तो हेड को लेद मशीन के पास लेद वालों का पास बेच के उसका सीट गाइड सब चेंज करवा लिया फ्रेंड, और उसको हेड को पुलिस को भी मारवा लिया क्योंकि उस गाड़ी का हमने इंजन डाउन कर दिया था फ्रेंड। तो दोस्तों, इसको हम लोग जब फिट करने का तरीका है तो देखते रहिए आप लोग। जो लेद वालों ने फ्रेंड जो उसका बल्ब है पूरा सेटिंग करके दे दिया और बल्ब में धागे भी दे के दे दिया, तो हम लोग को फिटिंग करने में पूरा आसान होता है। तो ये देखिए, पहले हम जो ऑयल सील है उसको ऑयल लगा के पूरा 24 ऑयल सील है उसको पूरा ठोक देंगे, और उसके बाद हम लोग बल्ब को ऑयल में डुबो के ले लेंगे और एक एक करके जो इंटेक का साइड और एग्जॉस्ट का साइड में डाल देंगे। और पहचानने के लिए फ्रेंड लेद वालों ने उसको मतलब दाग दे के दे दिया कौन सा बल्ब किस तरफ लगना है। और एक बात, जो कंपनी का तरफ से भी जो बल्ब जब लेते हैं तो दोस्तों होलसेल को एक 17 नंबर गुटी या 19 नंबर गुटी से आपको आराम से ठोक लेना है। और उसका बाद ये देखिए, हमने पूरा होलसेल को 17 नंबर गुटी से पूरा ठोक दिया। और छोटा सा एक मारतुल ले लेना है और अच्छा से ठोक देना है। और हम सबको साफ सफाई का ध्यान भी रखना है, अच्छा से साफ सफाई भी कर लेना है। और ये देखिए, हमने बल्ब का जो गाइड सीट सब मतलब लेद वालों के पास भेज के और पूरा मतलब पॉलिश करके ले से बल्ब को भी सेटिंग करके उन लोगों ने दे दिया और बल्ब में दागी भी दे दिया, तो हम लोग को लगाने में एकदम आसान हो रहा है। और ये हमने ऑयल में डुबो के बल्ब को एक एक करके गिन गिन के अभी लगा रहा था, तो देखते रहिए आप लोग। तो इंटेक का बल्ब इंटेक का साइड रहेगा, जो बड़ा बड़ा वाला साइड है वो इंटेक का है, जो एग्जॉस्ट का है वो तो आप लोग को मालूम है, जो नीचे का साइड जो एग्जॉस्ट का है। तो इंटेक का बल्ब हम लोग इंटेक का तरफ डालेंगे और एग्जॉस्ट का तरफ। ये देखिए, हम लोग गिन गिन के मतलब 1 से 12 तक उन लोगों ने दाग दे के दे दिया मतलब। तो इंटेक का 12 एग्जॉस्ट का 12 आ गया। तो हम ऐसे आराम से डालते हैं। तो आप लोग कैसे करते हो ये भी बताइए और देखते रहिए। ये तो थोड़ा टाइम लग रहा था, तो आप लोग देखिए और अच्छा से गिन गिन के डालना चाहिए, क्योंकि एक बल्ब अगर उल्टा पुल्टा हो जाएगा तो कंप्रेशन का इशू आ जाएगा। क्योंकि ये बल्ब पूरा सेटिंग किया हुआ है, तो बल्ब स्टिक से कैसे सेटिंग होता है वो तो आप सबको पता ही होगा। तो पहले का जो गाड़ी होता था तो खुद सेटिंग करना पड़ता था, आजकल तो वो लेद वालों ने पूरा फाइनल करके दे देता है। तो पहले तो हम लोग खुद अपना हाथों से भी करता था, तो आजकल तो ज़रूरी नहीं लगता है, लेद वालों ने पूरा फाइनल करके दे देता है। तो इसलिए हम सबको धागे को अच्छा से देखना है कौन सा इंटेक और कौन सा एग्जॉस्ट। और बल्ब जिस कंपनी का होता है बल्ब में भी आई लिखा रहता है और एग्जॉस्ट का तरफ एग्जॉस्ट लिखा रहता है। तो ये देखते रहिए। तो ये सोचा हमने चलो शेयर करते हैं। हम इस गाड़ी का हमने इंजन डाउन कर दिया था, तो इस गाड़ी का हेड हेड गैस्केट लीक हो गया था, तो फिर उसको हेड को भी पॉलिश करवा लिया हमने। और बल्ब सीट गाइड जितना है हेड को पूरा चेक करवा लेना चाहिए लेद में बेच के। तो हमने हेड को पूरा चेक करवा लिया, हेड में कोई ये नहीं है। तो बल्ब का कुछ चीज़ ख़राब मिला तो हमने हेड सीट का जो सीट होता है और गाइड होता है सब चेंज करवा दिया और बल्ब भी इसमें नया डाल दिया। और ऑयल अच्छा से लगा लेना है ताकि हमारा हेड में जंग ना बैठे। और धुलाई करने के बाद, जब साफ सफाई करने के बाद भी हेड में ऑयल मार लेना चाहिए, तो जंग ना बैठे इसलिए। तो ये भी हम सबको ध्यान में रखना चाहिए। और ये हम लगा रहा था तो धीरे धीरे, तो दोस्तों थोड़ा लंबा हो रहा है वीडियो, तो कोई बात नहीं, आप लोग देखते रहिए। एकदम आसान है फिट करना।
और पूरा बल्ब को लगाने के बाद नीचे एक प्लेन जगह में रख रख के आराम से उसका जो बल्ब का जो लॉक आता है और स्प्रिंग आता है उसको भी लगा लेना है। तो इसमें हम बल्ब का जो लॉक लगाने के लिए एक देसी जुगाड़ बनाया है। तो दोस्तों इसको आप लोग देखिए, दो पुशर डाल के और एक वाशर डाल के हमने इसको बनाया और हम ऐसे ही लॉक को फिट कर लेंगे और देखते रहिए आप लोग कैसे हम फिट करते हैं। थोड़ा टाइम लगता है पर फिट हो जाता है आराम से, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग भी इसे फिट कीजिए और आगे देखते रहिए। और ये बल्ब को अच्छा से हमको गिन गिन के लगा लेना चाहिए इंटेक का तरफ। और कंपनी का तरफ से जो बल्ब है उसमें इंटेक में आई लिखा रहेगा और एग्जॉस्ट में ई लिखा रहेगा। तो सबको ये सब भी ध्यान में रखना चाहिए और साफ सफाई का भी ध्यान में रखना चाहिए। जितना हो सके अच्छा से फिट करना है और बल्ब का लॉक को अच्छा से लगा लेना है। और आगे देखते रहिए, हम एक देसी जुगाड़ बनाए हैं बल्ब को लॉक फिट करने के लिए। बल्ब में ऑयल भी अच्छा से मार लेना है। तो हमने ऑयल अच्छा से लगा लिया, तो आप लोग भी ऐसे लगाइए, ऑयल लगाइए और अच्छे से फिट कीजिए। जितना हो सके मैं नया नया जानकारी मैं देता रहूँगा। और इस गाड़ी का तो फैन हेड में मतलब हेड कुछ हेड गैस्केट लीक हो गया था, उसका कारण इसका इंजन में प्रॉब्लम हो गया, इंजन सीज हो गया था। तो इस कारण इसको हमने हेड को पूरा पॉलिश करवा लिया और जितना बल्ब है, हेड का सीट सब गाइड सब चेंज कर दिया। और ये देखिए पूरा बल्ब हमारा फिट हो गया। अब इसको हम लोग कार्टन में नीचे रख के ये नंबर वाइज हमने आराम से पूरा हेड को बल्ब को डाल दिया। तो एक कार्टन नीचे डाल के उसको पूरा आराम से अभी स्प्रिंग को हम कैसे बिठाते हैं देखते हैं और कैसे लॉक को लगाते हैं। ये देखिए उसका जो कॉलेज स्प्रिंग है, एक कंपनी का तरफ से कलर दिया हुआ है, वो कलर को हम नीचे तरफ रखेंगे। ये देखिए कलर को पूरा नीचे तरफ रख देंगे और उसका कैप को डालेंगे और बल्ब का जो लॉक है उसको भी लगाएंगे। तो बल्ब का जो लॉक लगाने का जुगाड़ तो हम फ्रेंड जैसे ही बनाया है, मतलब दो पुश डाल के एक वाशर डाल के वेल्डिंग करके बनाए हैं। आराम से देसी जुगाड़ से हम उसको फिट कर लेंगे। तो ये बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए हमने दो चार को लॉक लगा के आपको अब दिखाएंगे। तो उतना सारा लंबा वीडियो हमने नहीं किया, बस दो चार को ये देखिए, ऐसे ही ये फिट